ऊपर वाली छत पे और यहाँ से सारा का सारा गांव दिखता है। पास में ही एक श्री राम मंदिर है यहाँ पर और जियो के टावर है और यहाँ पे आपको हर जो भी घर मिलेगा वहाँ पे हर घर में आपको नीम का पेड़ मिलेगा। हमारे घर में भी नीम का पेड़ है, ये हमारे घर में नीम का पेड़ है। ये हम ऊपर इसलिए आए हैं क्योंकि बहुत अच्छी हवा भी चल रही थी और बहुत ठंडा मौसम भी हो रहा है। नीचे लाइट नहीं आ रही थी इसीलिए हम ऊपर आ गए ठंडी हवा लेने के लिए। आइए मैं आपको दिखाता हूँ ऊपर से गांव का नजारा। पहली बार गन चलवाई है और हम ऊपर गन इसलिए लेकर आए हैं, अगर हम गन की गोली फायर करते हैं तो गन की गोली की फायर की आवाज सुन के बंदर भाग जाते हैं, इसीलिए हम ऊपर गन लेकर आए हैं। अब हम आ गए हैं दूसरी छत पर, ये तीसरी छत थी और इससे नीचे भी छत है, ये जो है यहाँ पे और नीचे और यहाँ पे एक छोटा रूम भी है, इसमें रात को सो भी सकते हैं। वैसे यहाँ पे कोई सोता तो है नहीं। अब हम आ चुके हैं पहली छत पर और यहाँ भी रूम है, ये है किचन और ये रूम है। उधर मामा ने यहाँ पर लहसुन कर रखी है, ये है लहसुन, ये जो इनके नीचे ये है ये सब लहसुन है। ये लहसुन अच्छे से सूख गई है और ये जो इनके ऊपर लग रहा है ये भी एक तरह की लहसुन ही है। ये जो है यहाँ पे एक बाथरूम भी है और ये जो इधर वाला रूम है ये मेरे आकाश मामा का रूम है, इसमें आकाश मामा कभी कभार ऊपर आके लेट जाते हैं। यहाँ भी मोबाइल और ये रहा कूलर। मेरे मामा के घर में 3 चीजें हैं, एक तो ये और एक वो है, एक यहाँ पे है नीचे, वो मैं आपको नीचे जाके दिखाऊंगा।
ये जीना मेरे नाना जी ने बनवा रखा है और ये खुफिया जीना है। अगर आप सामने से देखोगे तो ये रूम जैसा दिखेगा, पर इसके साइड में यहाँ पर है जीना, ये है जीना वो। इस जीने का वैसे तो हम यूज करते नहीं है, यहाँ पे बस गत्ते वगैरह बेकार का सामान पड़ा रहता है। और टफी तो बाहर जीप में बन रही है और इसके बड़े बड़े बाल भी है, इसी वजह से इसको बहुत ज्यादा गर्मी भी लगती है, इसको एसी की जरूरत होती है। बीसू मामा जैसे कि 1-2 दिन बाद बाल काटने वाले हैं, इसके बाल भी बहुत दिन हो गए हैं इसके बाल में कटे। आइए चलिए टफी को देखते हैं वो क्या कर रही है। और टफी सो रही थी, अभी मैंने जब इसको आवाज लगाई टफी टफी तो ये बाहर निकल रही है। अब इसका खोलने का टाइम हो चुका है क्योंकि ये बहुत देर हो गई यहीं पे बन रही है। हमने इसको 4 बजे से भी बहुत पहले बना था हमने इसको यहाँ पे। इसको गर्मी लग रही होगी, नहाएंगे। चलिए इसको नहलाते हैं, मोटर चला के और फिर भिगो दिया था, इसीलिए मैं भी आज बना रहा हूँ इसके साथ। टफी तो अब नहा चुकी है, अब मेरा नहाने का टाइम है। इसमें बहुत ठंडा ठंडा पानी आता है जो कि 12 में आता है। अब मेरे नीचे मामा जी आने वाले हैं खेत से। मामा खेत में गए थे ट्रैक्टर लेकर।
बाहर खड़ा रहता है। और निक्की मामा खेत पाने के लिए गए थे और निक्की मामा आ ही रहे थे कि उनको मैं मिल गया और निक्की मामा ने मुझे पहली बार ट्रैक्टर चलवाया है। मुझे बहुत अच्छा लगा है। मैं आज बहुत खुश हूँ। आप सबको मेरा ट्रैक्टर चलाना कैसा लगा आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अभी रात के 9 बज गए हैं और मैं आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए अपने फैमिली के साथ या फिर अपने फ्रेंड के साथ। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। बाय।